Second and the last part of the video start from here. After lunch, start trekking toward destination. Around 3 o'clock we reached Shivgarh. Let you see the beauty here. What to say about the weather and scenery here. शाम होने को आई और अब धीरे धीरे डिनर की तैयारी शुरू कर दी है हमारी टीम ने। डिनर में आज राइस एंड सब्ज़ी बनेगी आलू और गोभी की। सब्ज़ी जो बनने जा रही है उसकी ग्रेवी ऑलमोस्ट अब तैयार ही है। 2 मिनट में ग्रेवी ओके हो जानी है। और डिनर में आलू और गोभी आज बन रहा है। टीम मेंबर्स ने कुछ अलग करने का सोचा और ये डिसाइड किया कि आज कैंप फायर भी करते हैं साथ साथ और डांस वगैरह भी करेंगे और आप सब डांस को एंजॉय करेंगे। Vamos,
हम वापस आए। कम से कम 10 किलोमीटर का सफर तय कर दिया। ये हमारे बंदे टीम मेंबर, टीम हमारी थक गई है। हमारे कुछ एक आगे इनको वीडियो का शौक नहीं, सिर्फ चलेंगे आप लोग गुलाम बनेंगे। दोनों साइड में आपको हरे दरख्त दिखेंगे, इसीलिए तो कहते हैं कि प्लांटेशन ज़रूरी है। और ये सामने जो देख रहे हैं आप एरिया, पहले इस रोड की बहुत ही बुरी कंडीशन होती थी, लेकिन जब से इस रोड की अच्छे से मेंटेनेंस होती है। अब देखिए एकदम नीट एंड क्लीन रोड दिख रहा है, एकदम मस्त सा रोड दिख रहा है। और ये सामने आपके सामने देखिए